अस्सलामुअलैकुम टॉय टाउन की फैमिली। आ गए फिर से संजय नगर के मेन गेट पे, जस्ट अपोजिट में टॉय टाउन पे। और आज जाके बासिल भाई से हम पूछते हैं कि आज का ऑफ़र क्या लाए बासिल भाई ने। अस्सलामुअलैकुम बासिल भाई, वालेकुम अस्सलाम। क्या ऑफ़र लेके आ गए भाई आज? ले आना भाई गाड़ी में ऑफर 360 गाड़ी पूरी मार्केट में 550-600 के कम में कहीं पे भी नहीं मिलेगी। गाड़ी की क्वालिटी एक बार दिखा दो आके, इंडियन क्वालिटी नहीं आएगी, पूरा चाइना में आएगी। चार्जेबल गाड़ी है, लाइट म्यूजिक में आएगी, 360 है। पूरी मार्केट दे रही है 550-600 रुपये का। क्या देते टॉय टाउन में बताओ? मार्केट भाई 650-500 रुपये में दे रही है। 550-600 से कम में कहीं भी नहीं मिलेगा भाई दे दो 450 में। आपका अपना वीडियो देख के आएंगे तो भाई 400 रुपये में दे देंगे। अरे भाई और कम कर दो यार पब्लिक के लिए अपने। 380 रुपये में दे दिए भाई। अरे चलो भाई सही है यार, 380 में सिर्फ टॉय टाउन पे। रूल है अपना, इंस्टा की आईडी फॉलो करके आना, अपने को वीडियो दिखाना, 380 रुपये में लेके जाने का। जरा चला के बता देंगे क्या अपने पब्लिक को? हाँ भाई चला के दिखा देंगे। इसमें देखिए ऑन ऑफ का ऑप्शन दिया है, ऑन ऑफ करेंगे, लाइट म्यूजिक आएगी प्रॉपर। इसमें चार्जेबल का ऑप्शन आता है, चार्जर दिया हुआ ये वाला, आपके नॉर्मल एडेप्टर में लगाना है। यहाँ पे चार्जिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, एक बार चला के दिखा देते हैं। तो ये लेने के लिए किधर आना पड़ेगा भाई? लेने के लिए भाई मुमरा संजय नगर में आना है। मुमरा स्टेशन से आओगे 5 मिनट का ऑटो डिस्टेंस है। कौसा साइड से आओगे 5 मिनट का वॉकिंग डिस्टेंस। और एक बार रेट बता दो भाई फिर से। अपना वीडियो देख के आएंगे, आईडी को फॉलो करके आएंगे तो 380 रुपये में अपनी दुकान से लेके जाइए।